अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ डॉक्टर सादिया अलवी और वेलकम करती हूँ आपको अपने यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे नज़ला ज़ुकाम के हवाले से कि अगर आपको नज़ला ज़ुकाम खांसी है, आपका गला ख़राब है, गले में बहुत ज़्यादा दर्द है, तो उसको आप घर में किस तरह कवर कर सकते हैं। क्योंकि बहुत सारे जो पेशेंट हैं उनके सवालात आते हैं कि हमें कोई ऐसी चीज़ बताएं कि ताकि हमारा जो नज़ला ज़ुकाम खांसी वो ठीक हो जाए। कुछ लोगों का नज़ला ज़ुकाम तो आर्ज़ी तौर पे होता है कि 1-2 दिन में हुआ और ठीक हो गया, लेकिन कुछ लोगों का नज़ला ज़ुकाम बहुत पुराना चला जाता है, महीना, 2 महीने, 3 महीने, और उनको जो फ्लू का मसला वो होता रहता है। तो आज एक बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त जो कहवा है वो मैं आपको बताने जा रही हूँ, जिसको इस्तेमाल करके ना सिर्फ आपकी खांसी, नज़ला ज़ुकाम, बुखार होगा, बल्कि आपका जो नया नज़ला है वो भी ठीक होगा, आपका जो पुराना नज़ला ज़ुकाम है वो भी ठीक होगा। नज़ला ज़ुकाम के साथ साथ अगर आपको खांसी है और खांसी ठीक नहीं हो रही तो ये कहवा उसको भी ठीक करेगा। क्योंकि इस कहवे में जितनी भी चीज़ें हैं वो आपकी जो चेस्ट इन्फेक्शन है उसको ठीक करने में, आपके फेफड़े को ठीक करने में, आपका एयरवे है, आपकी जो सांस की नाली है, उसमें जितनी भी तकलीफ़ है, आपके गले में जितनी भी तकलीफ़ और दर्द है, उन सब को कवर करेगा और आपकी जो खांसी, नज़ला ज़ुकाम है वो बहुत जल्दी और बहुत अच्छे तरीके से ठीक हो जाएगा। तो आपने ये वीडियो एंड तक पूरी देखनी है ताकि आपको पता चले कि ये कहवा किस तरह बनाना है, इसको बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत होगी और इसको इस्तेमाल करने का तरीका क्या है, वो सब आज मैं इस वीडियो में बताने जा रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। जी, नज़ला ज़ुकाम और खांसी को दूर करने के लिए जो कहवा आपने बनाना है और जिन चीज़ों की आपको ज़रूरत होगी वो आपको बताती हूँ। सबसे पहले आपने 1 गिलास पानी ले लीजिए। अगर आपने ज़्यादा बनाना है तो फिर आप 2 गिलास भी शामिल कर सकते हैं। इसके बाद हम जो चीज़ शामिल करेंगे वो है हमारे पास अदरक। अदरक इस तरह आप शामिल कर लीजिए। नेक्स्ट जो आपने चीज़ शामिल करनी है वो है हमारे पास मुलट्ठी। मुलट्ठी हम शामिल करेंगे और क्योंकि मेरे पास 1 गिलास है तो इसकी मैं इतनी सी मिकदार लूँगी। अगर आप ज़्यादा शामिल करना चाहते हैं, अगर आपके पास ज़्यादा है तो फिर आप थोड़ी सी और ऐड कर लेते हैं। और नेक्स्ट जो चीज़ आपने शामिल करनी है वो है हमारे पास मोटी इलायची। ये आपने 1 ले लेनी है। और जो चीज़ आप और शामिल करेंगे वो हमारे पास दालचीनी, इसका भी सिर्फ आपने 1 ही टुकड़ा लेना है, क्योंकि 1 गिलास आप लेंगे तो उस हिसाब से 1 ही आप लेना है। नेक्स्ट जो चीज़ इसमें आपने ऐड करनी है वो है हमारे पास सफ़ेदे के पत्ते। मेरे पास यहाँ पे ड्राई है क्योंकि ताज़ा अवेलेबल नहीं है। अगर आपके पास ताज़ा है तो आप इसमें शामिल कर सकते हैं, क्योंकि सफ़ेदे के पत्ते नज़ला ज़ुकाम खांसी को ठीक करने के लिए बहुत ही अच्छे हैं। नेक्स्ट जो चीज़ हम इसमें शामिल करेंगे वो है हमारे पास खसखस। इसकी आपने 1 चम्मच शामिल करनी है। इन सब चीज़ों को आपने शामिल करना है और ढक्कन ऊपर आपने कवर करके रखना है ताकि ये सारी चीज़ें आपस में अच्छी तरह मिक्स हो जाएं। इसमें जो हमने मुलट्ठी डाली है ये इस वजह से हमने ऐड की है क्योंकि जब खांसी होती है, नज़ला ज़ुकाम, तो उस सूरत में क्या होगा कि आपके गले में बहुत ज़्यादा जो दर्द है, गले में जो स्वेलिंग है और गला जो बैठ जाता है नज़ला ज़ुकाम की वजह से, तो मुलट्ठी आपकी ना सिर्फ गले को ठीक करेगी बल्कि खांसी और नज़ला ज़ुकाम को भी ठीक करेगी। जो मोटी इलायची और दालचीनी है ये भी नज़ला ज़ुकाम, खांसी और चेस्ट इन्फेक्शन के लिए बहुत अच्छी हैं। सफ़ेदे के पत्ते भी आपकी चेस्ट इन्फेक्शन को दूर करने के लिए और खांसी, नज़ला ज़ुकाम के लिए बहुत अच्छे हैं। जो खसखस मैंने इसमें ऐड की है ये बहुत ही अच्छी और इफ़ेक्टिव चीज़ है आपके नज़ला और ज़ुकाम को दूर करने के लिए। इसमें आप ये ज़रूर शामिल कीजिए। और आपने क्या करना है कि ढक्कन देके हल्की आंच पे इसको पकाना है ताकि ये सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं। जी, अब हमने इसका ढक्कन उतार लेना है और अच्छी तरह इसको मिक्स करना है। ये सारी चीज़ें अच्छी तरह मिक्स हो गई हैं। अब आपने जो चूल्हा वो ऑफ़ कर देना है। मज़ीद इसमें क्या चीज़ ऐड करनी है वो मैं आपको बताती हूँ साथ के। इसमें आपने और क्या, जी, अब हमारा कहवा हो गया है तैयार और इसको अब हम छान लेंगे। एक और चीज़ जो इसमें ऐड आपने करनी है वो मैं आपको साथ बताती हूँ। आप इसमें शामिल कर लीजिए 1 चम्मच शहद, क्योंकि शहद भी नज़ला ज़ुकाम, खांसी को ठीक करने के लिए बहुत अच्छा है।
जो लोग शुगर के मरीज़ हैं वो बेशक इसमें शहद ऐड ना करें, लेकिन जिन लोगों को शुगर का कोई इशू नहीं है वो इसमें ऐड कर सकते हैं। 1 चम्मच शहद आपने लास्ट में डालना है, पहले नहीं डालना। अच्छी तरह इसको आपने मिक्स कर लेना है ताकि ये अच्छी तरह मिक्स हो जाए। ये आपकी खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और बुखार को ठीक करने के लिए बहुत ही अच्छा और इफ़ेक्टिव है।